हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे निसिप कोल्ड एंड फ्लू टैबलेट के बारे में। किस काम में आती है, क्या इसके साइड इफेक्ट है, कैसे यूज करना है और इस टैबलेट की प्राइस क्या है, इसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। शुरू करने से पहले अगर चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। कोल्ड एंड फ्लू टैबलेट मेनली यूज किया जाता है फीवर, हेडेक, नेजिल रिमाइनिंग यूज में किया जाता है। नजले, खांसी, बुखार, दर्द में यूज किया जाता है इस टैबलेट को। निसिप कोल्ड एंड फ्लू में मेन इंग्रेडिएंट है पैरासीटामोल, कैफीन, पेनिफालिन, डाइपिनमाइड। ये सब मेन इंग्रेडिएंट है इस टैबलेट में। ये टैबलेट एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट होती है और किसी भी केमिस्ट पर आपको मिल जाएगा। आप देख रहे होंगे ये येलो कलर का स्ट्रिप है, ये टैबलेट है और पेरेंट केमिकल के रेजिन्स को ब्लॉक कर देता है। इन्फ्लेमेटरी का कारण होता है ये फ्लू, एक्टिव पेन, ईयर पेन, एंटी एलर्जी को खत्म कर देता है। इसमें यूज किया जाता है इस टैबलेट को। ये टैबलेट 1 घंटा में अपना काम शुरू कर देता है, 1 घंटे बाद आपको रिलीव कर देता है। साइड इफेक्ट, रिलेशनेस, इन्फॉर्मिनिया, हार्ट पेशेंट, लिवर पेशेंट, किडनी पेशेंट इसको यूज नहीं कर सकते, डॉक्टर के सलाह से यूज कर सकती है। फ्रेंड, ये थी आज के हमारे वीडियो। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। वीडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।